बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना 5 दिन प्रचंड ताती आहरी जाड़ प्रचंड ताती हिट वेव नहीं 8 जिलापाल को चिठी लिखिले एसआरसी जानिबा केउं सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ वीडियो देखुछोंदे पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करहाती तो निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज राज्य में आगामी 5 दिन प्रचंड ताती 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़ दिन तापमात्रा ग्रीष्म ताती को नजर रखी 8 जिलापाल को चिठी लिखिं एसआरसी सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर सोनपुर बलांगीर बौद्ध और नुआपड़ा जिलापाल को चिठी लिखि निर्देश देते स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर या सहित प्रचंड तातीर मुकाबला नहीं पदक्षेप नेबाक एसआरसी सेपटे राज्य में मौसुमी वायु आगक बढ़ा स्थिति अनुकूल नहीं आगामी 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत अग्रसर हो नपे मौसुमी वायु मौसुमी सक्रिय हो पार बर्तमान राज्य को उत्तर पश्चिम दिगरू पवन प्रवेश करुछे जार प्रभाव में ग्रीष्म प्रभाव सांग को गुलुगुली अनुभूत होउछे एने आगामी 5 दिन उत्तर उपकूल ओडिशा रे ग्रीष्म प्रभाव सहित प्रबल गुलुगुली अनुभूत हेबो एने आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर जाइछे दिन तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़िया नहीं आकलन कर जाइछी या सहित राज्य में भयंकर कालबैशाखी मध्य प्रभाव रहिबो बोली भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जाइछे सेपटे राज्य में मौसुमी न आसुणु काया मेलाइलाणी डेंगू चलित वर्ष एवं सुधा राज्य में चिन्हट है 235 जन रोगी से गतकाली 3टी केस आसी से पुरी 2टी केस रही बेले भुवनेश्वर जड़े चिन्हट होती गत वर्ष समय सुधा राज्य में 107 जन डेंगू रोगी चिन्हट होते डेंगू नहीं सतर्क रहा सचेतन कराइबा सहित चिकित्सा पदक्षेप नेबाक सबू सीडीएमओ को कहुई सबू जिला मुख्य चिकित्सालय स्वतंत्र डेंगू वार्ड करने को निर्देश दी जाइए सबू जिला को अलर्ट कर प्लेटलेट उपलब्ध करने को कहुई हस्पिटाल गुड़ी को प्रशिक्षण दि जाइए खोर्धार सर्वाधिक 52 डेंगू रोगी चिन्हट होता बेले कटक 19 मालकानगिरी 17 पुरी 13 जन डेंगू रोगी चिन्हट होती सहर में डेंगू अधिक होइतबारु स्वतंत्र ड्राइव करा जाउछि चलित वर्ष एजाएं कौन डेंगू मृत्यु होई नथिबा जଣା पड़िछि।